जी तो नाज़रीन, आज जो है वो हम ये क्या नाम है मिनी कूलिंग फ़ैन ये जो है वो लेकर आए हैं। और क्या नाम है इसको हम आपको खोल कर चेक कराते हैं। ये इसके अंदर देखें, ये सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। आइए हम इसको खोल कर आपको दिखाते हैं। ये इसकी यूज़र गाइड है और ये जो है वो हमारा कूलिंग फ़ैन है। ये इसकी केबल है, ये इसका स्पेस है, इसमें पानी डालेगा और बर्फ़ डलेगी थोड़ी सी और फिर इसको ऑन किया जाएगा इस केबल को लगाकर। मोबाइल का जो चार्जर होता है उस चार्जर से जो है वो ये स्टार्ट होगा। हम इंशाल्लाह अभी आपको स्टार्ट करके भी दिखाते हैं इसको। जी तो नाज़रीन, ये चार्जर है नॉर्मल मोबाइल का, इसके अंदर ये लगा कर जो है इसको चला कर दिखाते हैं आपको। देखिए ये ऑन हो गया, बर्फ़ डालनी पड़ेगी। ऑन हुआ। क्योंकि अभी हमने इसमें वो डाली भी नहीं है बर्फ़ वगैरह, तो ये इसके यहाँ से वो स्मोक जो है वो छोड़ नहीं रहा है। वैसे ये फ़ैन अभी स्टार्ट हो गया। तो नॉर्मल है, यानी कि एक बंदे के हिसाब से अच्छा है, बहुत अच्छा। ये टेबल पे रख के जो है वो आराम से वो हवा, जिस तरह मैं यहाँ भी खड़ा हूँ ये हवा आ रही है बिल्कुल इसकी, तो अच्छी चीज़ है। अगर आपको लेनी हो तो आप ऑर्डर करें हमारे को इस नंबर पर। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।